और ये सत्य भी है। अगर ऐसा होता तो सभी का ज्ञान बराबर हो जाता। अगर ऐसा होता तो एक मूर्ख एक विद्वान नहीं होता। अगर ऐसा होता तो सभी को मालूम होता, जबकि पागलों, मूर्खों, बच्चों को सबको मालूम नहीं, तो जन्मजात कहां से हो गए भाई? अगर वो जन्मजात होता और सबको बराबर रूप से मिलता तो सभी बराबर रूप से ज्ञानी होते, सभी बराबर रूप से बुद्धिमान होते। फिर मूर्ख कौन होता, फिर पागल कौन होता, फिर बच्चा कौन होता, फिर अबोध कौन होता, फिर अज्ञानी कौन होता, फिर अविवेकी कौन होता, फिर भ्रष्ट कौन होता, फिर निर्बुद्धि कौन होता? जाहिर सी बात है, अगर ऐसा है तो जन्मजात प्रत्यय नहीं है। कुछ हो सकते लेकिन सब कुछ तो नहीं हो सकते। इसीलिए